अगर मौत सामने हो तो क्या बचाएगी ये बुलेट प्रूफ जैकेट? जब बंदूक से गोली चलती है और बुलेट प्रूफ जैकेट से टकराती है तो सबसे पहले वो जैकेट की पहली परत को तोड़ने की कोशिश करती है। लेकिन ये जैकेट आम कपड़ों की तरह नहीं होती। ये कई परतों के बेहद मजबूत फाइबर से बनी होती है जो गोली को रोकती है और उसकी रफ्तार धीमी कर देती है। जैकेट के ये मजबूत हमें इग्नोर मत करो। इस बार तुम भी एग्जाम में पास होना चाहते हो। मैं तुम्हें एग्जाम में पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र के पास शेयर करना होगा। और बेटे जाते जाते कमेंट बॉक्स में जय सरस्वती माँ लिखना होगा। फाइबर गोली की ताकत को पूरे हिस्से में फैला देते हैं।